एक दिन खरगोश जंगल के पास सड़क के किनारे टहल रहा था। तभी उसने एक बिल्ली को देखा जो घायल थी। उसका पंजा एक ट्रक से टकरा गया था और वह दर्द से कराह रही थी। खरगोश ने तुरंत उसे गोद में उठाया, अपने घर ले गया और उसकी मरहम पट्टी की। कुछ हफ्तों बाद जब बिल्ली ठीक हो गई, तो वह जंगल की ओर लौट गई। एक रात जब खरगोश अकेले जंगल में घूम रहा था, तभी एक जंगली लोमड़ी ने उस पर हमला कर दिया। वह डर से कांप रहा था। उसी समय बिल्ली पेड़ से छलांग लगाकर आई, अपने पंजों से लोमड़ी पर झपट पड़ी और खरगोश को बचा लिया। दोनों की आंखों में आंसू थे। यह थी एक सच्ची दोस्ती की शुरुआत।